हाय फ्रेंड्स, मैं अब्बास। ये पोर्श की बॉक्सर है और आप देख सकते हैं यहाँ क्लस्टर मीटर पे कूलिंग सिस्टम फॉल्ट, कंसल्ट है गैराज सर्विस रिक्वायर्ड, ये मैसेज आ रहा है। सो कैसा है, मैं इसको स्कैन किया और स्कैन में आप देख सकते हैं P1432 वैक्यूम सिस्टम लीक कूलिंग सिस्टम फॉल्ट। तो इसका ये जो फॉल्ट बन रहा है ना, मतलब कूलिंग सिस्टम के रिलेटेड बन रहा है। इसका एक सोलोनाइट आता है इंजन पे, जो मतलब अपने कूलिंग सिस्टम के साथ वो काम करता है, वो वर्क करता है। तो सोलोनाइट किधर आता है और उसके अलावा भी क्या फ़ॉल्ट है, क्योंकि ये 911 में बॉक्सर में ये सब मतलब जब ये जाता है ना सोलोनाइट, तब ये फ़ॉल्ट बनता है। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले मैं सोलोनाइट चेक करता हूँ और इसके साथ ही साथ ये कहीं से लीकेज भी है। तो चलो दोनों चेक करेंगे। मैं तो ये इस पे बोल रहा हूँ, ये जो फॉल्ट कोड बन रहा है ना, ये सेम फॉल्ट कोड 911 में भी एक बार क्या 2 बार ये फॉल्ट कोड पे मैं काम कर चुका, लेकिन वो दोनों में किया था 911 पे, 911 पे। ये जो ये अपनी है पोर्श की बॉक्सर। तो चलो इसका भी खोलते हैं और चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, सेम वही प्रॉब्लम है या उसके अलावा कोई प्रॉब्लम है। तो आप देख सकते हैं ये मैसेज आ रहा है। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। फुल कोड है ना, ये क्लियर भी नहीं होता है। ये भी एक चीज़ दिखा देता हूँ मैं आपको, ये क्लियर नहीं हो, ये इम्पॉसिबल सिग्नल। तो उसका जो वैक्यूम सोलोनाइट है, मेरे हिसाब से 90% चांस हो है, बाकी उसके अलावा भी कुछ नया निकले बोल नहीं सकते हैं। अपन इस डाउट पे बोल रहे हैं क्योंकि अपन 2 डाल चुके हैं 2 गाड़ी में, वो डाउट पे बोल रहे हैं बस। सो चलो आगे चेक करते हैं इसका पानी वानी। तो अभी आप देख सकते हैं इसका जो लीक है, ये यहाँ से माइनर लीक है, ये धार बनी हुई है। और जो वैक्यूम लीक बता रहा था वो आप देख सकते हैं, ये कटा हुआ है, इसकी वजह से वैक्यूम लीक का फॉल्ट बन रहा था। तो ये जो इसका वाटर पंप है ना, ये वैक्यूम से भी चलता है। तो आप देख सकते हैं ये पानी का लाइन है पूरा, ये पूरा पानी का लाइन है। तो ये पाइप गया है यहाँ पे, फिर यहाँ पे एक छोटा सा वॉल दिया हुआ है, फिर ये आगे चला गया है टैंक साइड। और ये वॉल के ऊपर एक आप देख सकते हैं ये वैक्यूम डायफ्राम दिया है, और डायफ्राम के बाजू में एक छोटा सा ये सोलोनाइट दिया हुआ है, ये सोलोनाइट, और ये सोलोनाइट का ही ये पाइप कटा हुआ है ये। तो इसकी वजह से है वो क्लस्टर मीटर पे फॉल्ट आ रहे थे, और जो वैक्यूम लीक का बता रहा था स्कैनर में, इसकी वजह से बता रहा था। तो आप देख सकते हैं। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको काट के यहाँ पे एक टी डाल दूँगा और इसको खोल के यहाँ पे सीलक भर के वापस से लगा देंगे। फिर उसके बाद देखते हैं अपना प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। तो चलो पहले तो मैं इसको कर लेता हूँ। हाँ बिलेट ला, ये देखो। तो चलो पहले इसको मैं काट के जॉइन कर देता हूँ। काट तो अभी आप देख सकते हैं ये है जो इसका वैक्यूम का था, इधर मैं आई डाल दिया हूँ। सो अभी ये अपना परमानेंट हो गया। सो ये तो हो गया, इसकी वजह जो प्रॉब्लम क्लस्टर मीटर पे आ रहा था वो तो सॉल्व हो गया, प्लस इसमें ये थोड़ा माइनर लीक भी है। सो अपने को ये भी करके लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ कूलेंट की धार बनी हुई है, तो लगे हाथ इसको भी आई है तो कर ही लेते हैं। तो चलो खोलते हैं, इसको भी करते, फिर देखते हैं, चलते हैं क्लस्टर मीटर साइड, गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं। अभी आप देख सकते हैं मैं फाइनली लगा के ले लिया हूँ सब फिटिंग करके, और इसका पानी डाल रहा है, तो ये पानी मतलब गिर रहा है। तो वैसा भी इसका एयर भी निकालना पड़ेगा अपने को। तो चलो ऊपर दिखाता हूँ मैं। अभी आप देख सकते हैं इसमें कूलेंट अपन डाले और कूलेंट जो है वो फेंक रहा है, खोल रहा है। तो कैसा इसके अंदर एयर है, और जो इसका पंखा है वो डायरेक्ट स्पीड घूम रहा है। ये देखिए, इसका जो फैन है ना वो आगे आता है, और अंदर कोई लाइट नहीं है।
कैसा जब तक फ़ैन एक बार चल के बंद नहीं होगा ना तब तक उसमें पानी नहीं डालेंगे और वो कैसा फेंकते रहेगा। एक बार पंखे को ना चल के बंद होने देते ऑटोमेटिक। चलो करते हैं गाड़ी को स्टार्ट पहले। तो अभी मैं स्टार्ट किया हूँ। यहाँ पे कोई मैसेज नहीं है, सिर्फ एक वाइपर का बता रहा है, वॉशर फ्लूइड। सो कैसा उसका जो डब्बा है ना वो चूहे ने काटा है। तो इन्फो पे आके देखते हैं मैसेज। तो सिर्फ एक ही मैसेज है, वो भी वॉशर फ्लूइड का है। तो अपना गाड़ी अभी स्टार्ट है। अभी बंद करके ले लिया हूँ। अब गाड़ी को थोड़ा मैं हीट करता हूँ और हीट करके देखते हैं। तो वो सब जो पानी अपना जो ऊपर से गिरा ना लेवल फुल होने के बाद, ये सब गिरा है। चलो थोड़ा एक्सीलरेशन करते हैं, रेस्ट करते हैं, फिर देखते हैं। तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे मैसेज आता था ना वो मैसेज अभी नहीं आ रहा है। पहले कूलेंट का मैसेज आता था कंटिन्यू, तो वो जो मैसेज था ना वो चला गया। तो मैसेज उसकी वजह से आ रहा था। हाँ हाँ खोल। सो उसकी वजह से वो मैसेज आ रहा था। सो कैसा अपन वो सब किए ना तो अपना जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया है। और चलो एक बार स्कैन भी करके देख लेता हूँ स्कैनिंग में क्या बता रहा है। तो ओके करते हैं, अभी देखते हैं क्या फॉल्ट है। सो कैसा मैं आपको बताया था कि इसमें जो सोलो नाइट आता है, क्योंकि 90% ना 911 में जो 911 है इसका, फिर जो बॉक्सर 986 है, ये सब में ज़्यादातर ना वो सोलो नाइट ना हीट होके फट जाता है। पर अपने केस में ना वो नहीं फटा था। इसका पाइप वही सोलो नाइट जो सोलो नाइट में बताया था, वो सोलो नाइट का पाइप फटा था। तो तभी फॉल्ट बनता है ये ज़्यादातर जब सोलो नाइट ख़राब रहता है, मतलब उसका जब वैक्यूम लीक करता है ना तब ये फॉल्ट बनता है। तो फिर वो सोलो नाइट फटने से वैक्यूम लीक करे या फिर उसका पाइप फटने से वैक्यूम लीक करे। तो आप देख सकते हैं अभी नो फॉल्ट एक क्लस्टर मीटर में बता रहा है। सो इससे पहले ना मैं स्कैन किया था तो स्टोर हो गया था, तो मैं मतलब क्लियर किया, लेकिन अब नहीं आ रहा है फॉल्ट। तो अभी आप देख सकते हैं कोई फॉल्ट नहीं है। हो जाने देते 100 तक। तो आप देख सकते हैं जो फोल्ड है ना अभी फोल्ड अपना चेंज भी हो गया है। अभी यहाँ आ रहा है 00A046 वार्निंग कूलेंट लेवल, यानी इसका जो कूलेंट लेवल है ना वो एयर निकालते समय कम ज़्यादा रहता है, तो उसकी वजह से इनएक्टिव बता रहा है। तो इसका जो इनएक्टिव है बोले तो पैसिव में हो गया, ये मतलब हिस्ट्री में चला गया है। जो एक्टिव रहता है वो मतलब करंट में रहता है। तो अभी मैं ये क्लियर करूँगा चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं अभी ये नॉर्मल हो गया, नो फॉल्ट कोड। तो जो भी अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। तो अभी जो इसका टेम्परेचर है आप देख सकते हैं 90 डिग्री इसका है। ये जो ऑयल का टेम्परेचर है वो 105 डिग्री है। फिर ऑयल का जो प्रेशर है वो 30 PSI प्रेशर है और जो बैटरी वोल्टेज है वो 14 वोल्ट है। तो जो भी अपना है अभी सब एकदम परफेक्ट है और इतना ही रहना चाहिए। तो ये थी पोर्श की बॉक्सर।